मेरे भाई लोगों के लिए आज एक ऐसा एपिसोड, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, एक ऐसे कीबोर्ड के साथ शुरू करेंगे जो कि आज तक मेरे दिखाए गए किसी भी कीबोर्ड की तुलना में वन ऑफ द बेस्ट कह सकता हूँ, इन टर्म्स ऑफ वैल्यू फॉर मनी, इन टर्म्स ऑफ बिल्ड क्वालिटी और इन टर्म्स ऑफ एवरी एस्पेक्ट ऑफ अ कीबोर्ड। लेकिन दोस्तों, आज का एपिसोड शुरू करें, नीचे जो भरोसे वाला बटन है, नीचे जो सब्सक्राइब वाला बटन है, उसे जोर से दबाओ, नोटिफिकेशन कॉल पे करो, क्योंकि आपका सपोर्ट इस चैनल को इसी तरीके से न्यूट्रल अनबायस्ड बनाए रखने के लिए बहुत जरूरी है। अब जो है, आप डायरेक्टली भी इस चैनल को इसी तरीके से न्यूट्रल अनबायस्ड बनाए रखने में हमारी मदद कर सकते हो। वो कैसे? अगर आप जो है कोई प्रोडक्ट खरीदने का प्लान बना रहे हो, तो हम जो है उसे खरीदने में आपकी मॉनिटरी तरीके से मदद करेंगे। एवज में आप उसे हमें रिव्यू करने देना, रिव्यू होने के बाद आपका प्रोडक्ट आपके पास विद अ सरप्राइज गिफ्ट। दैट्स बीइंग सेड, चलिए आज बात करते हैं गैलेक्सी, नॉट फ्रॉम सैमसंग, गैलेक्सी 70 फ्रॉम इपोमेकर की बात, TBH यानी टेक बॉक्स हिंदी के साथ। सो मेरे भाई लोग, ये है गैलेक्सी 70 फ्रॉम इपोमेकर, नॉट सैमसंग। अब यहाँ पर आपको 75% में ये कीबोर्ड है, इसके बारे में बताया जा रहा है। ओवरऑल पैकेजिंग ब्लैक में बहुत ही मिनिमलिस्टिक और सुंदर लग रहा है। इपोमेकर की ब्रांडिंग यहाँ पर, गैलेक्सी 70 यहाँ पर। साइड में देखेंगे तो यहाँ पर जो है हमें इपोमेकर की और ब्रांडिंग देखने को मिलेगी। पीछे जो है दोस्तों, यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है कीबोर्ड का एक ओवरऑल लेआउट। तो चलिए सबसे पहले बॉक्स को खोलते हैं। अब दोस्तों, ये कीबोर्ड इतना भारी है कि इसको उठाने में और ऐसे पकड़े रहने में अच्छी खासी मशक्कत की जरूरत पड़ती है, क्योंकि ये जो कीबोर्ड है ऑलमोस्ट 2 kg के आसपास का है और यहाँ से इसकी पैकेजिंग खुलती है। कीबोर्ड में सबसे पहले आपको यूजर मैनुअल देखने को मिलता है। आते हैं अगली चीज पे, यहाँ पर हमें कीबोर्ड देखने को मिल जाता है। कीबोर्ड को रखते हैं थोड़ी देर के लिए साइड में और अब यहाँ पर एक बॉक्स हमें देखने को मिल जाता है। अब ये जो बॉक्स है दोस्तों, यहाँ पर हमें केबल मिलता है। अब ये जो केबल है, ये 1.2 मीटर का आपको PVC केबल देखने को मिल रहा है, टाइप A टू टाइप C वाला, और अच्छे खासे बढ़िया क्वालिटी के साथ आता है। और साथ ही ऑफ कोर्स यहाँ पे और भी चीज होगी, और ये इसी को मैंने एक्सपेक्ट किया था। यहाँ पर आपको स्विच रिमूविंग टूल और यहाँ पर की कैप रिमूविंग टूल देखने को मिल रहा है। अब इसको भी रखते हैं साइड में। ऐसा कुछ कीबोर्ड जो है आपको देखने को मिलेगा जब ये घूंघट से ऐसे निकलेगा। आप जरा देखिए, इस पे गौर फरमाइए। स्टेल्थ ब्लैक कलर में क्या ही लग रहा है। अगर आपका सेटअप ब्लैक में है ना दोस्तों, तो ये कीबोर्ड ना आपके सेटअप की जान बनने वाली है, ये मेरी गारंटी है। अब कीबोर्ड को देखेंगे तो यहाँ पे 75% लेआउट आपको देखने को मिलता है, which has a weight of 1811 grams to be precise। और साथ ही अगर यहाँ पे कलर्स की बात कर ले, ब्लैक के साथ अगर आपका सेटअप व्हाइट भी है तो वहां पर आपको व्हाइट भी अवेलेबल है, और साथ ही इनका एक और वेरिएंट है लाइट ब्लू कलर, वो भी अवेलेबल आपको देखने को मिलता है। अब दोस्तों, ये कीबोर्ड का इतना ज्यादा वजन होने के पीछे रीजन ये है, ये सॉलिड स्टील से बना है और यहाँ पर कहीं पर भी आपको प्लास्टिक देखने को नहीं मिलेगा एक्सेप्ट ये की कैप्स। और साथ ही यहाँ पर आपको जो है मेटल नॉब देखने को मिल रहा है। ये मेटल नॉब जो है बहुत ही बढ़िया टैक्टाइल फीडबैक देता है जब इसे प्रेस करोगे आप। और साथ ही यहाँ पर आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज दिखाता हूँ, इसका जो डोंगल है वो बड़ी ही इंटरेस्टिंग तरीके से निकलता है। यहाँ पे एक स्लाइडिंग डोर है, इस स्लाइडिंग डोर को इस तरीके से आप खींचेंगे और ये मैग्नेटिक है, ये इस तरीके से बाहर आ जाएगा और इसी तरीके से जो है आपका जो डोंगल है वो यहाँ पे दोबारा लग जाएगा। और साथ ही अगर पीछे देखें तो इस कीबोर्ड के पीछे आपको बड़े बड़े सिलिकॉन के आपको फुट पैड्स देखने को मिलते हैं जो काफी ड्यूरेबल हैं, और इतने वजन के कीबोर्ड को अपनी जगह पे बनाए रखने के लिए भी जोरदार फीट का होना बहुत जरूरी है। यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर टाइप C का केबल जो है सेंटर में दे दिया गया है, जिससे एस्थेटिक जो है आपके डेस्क का एक नंबर होने वाला है। और साथ में यहाँ पर जो है ऑन ऑफ का बटन भी देखने को मिलता है, इसको हमने कर लिया है ऑन। यहाँ पर एक लाइट बार है, ये इंडिकेशन देता है कई सारे चीजों का। फॉर एग्जाम्पल, डोंगल कनेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पे सिग्नल देखने को मिलेगा। कलर चेंज करते हो तो भी यहाँ पे आप कस्टमाइज कर सकते हो। इतने बेहतरीन कीबोर्ड का इस तरीके से रिव्यू ना हम करते हैं ना आप देखते हो। करते हैं इस कीबोर्ड का कुछ खास रिव्यू विद सम शानदार B-roll शॉट्स के साथ। दोस्तों, आपने पैकेजिंग देख लिया, बिल्ड क्वालिटी देख लिया। अब बात करेंगे दोस्तों की कैप एंड स्विच सिस्टम की, साथ ही PCB को भी लेकर चलेंगे, अकोस्टिक ट्रीटमेंट को भी लेकर चलेंगे। बात करेंगे की कैप्स की। यहाँ पर जो आपको की कैप देखने को मिल रहा है, ऑब्वियसली दोस्तों PBT की कैप्स आपको देखने को मिल रहा है। डबल इंजेक्शन मोल्डेड PBT प्लास्टिक आपको यहाँ पे देखने को मिलता है विद MDA प्रोफाइल। अब ये जो प्रोफाइल है बहुत बढ़िया एर्गोनॉमिक होता है। साथ ही अगर स्विचेस की बात करें, यहाँ पे हुआनो ब्लॉसम ओडेसी स्विचेस
स्विचेस आपको देखने को मिलेगा। अब ये जो स्विचेस है दोस्तों, ये स्विचेस वन ऑफ द बेस्ट स्विचेस है। क्यों ऐसा है? सबसे पहले तो ये स्विचेस आपको प्रील्यूड देखने को मिल रहा है। साथ ही ये बता दूं, स्विचेस जो है लीनियर है, गेमिंग के लिए बहुत अच्छा होने वाला है और साउंड के लिए और भी बेहतर होने वाला है। लेकिन इसका जो अपर हाउसिंग है दोस्तों, वो पॉलीकीटोन का बना हुआ है, जो कि बहुत ज्यादा एनवायरमेंटल फ्रेंडली होता है। इसको रीयूज वगैरह किया जा सकता है। स्टेम भी आपको पॉलीकीटोन का देखने को मिलेगा और बॉटम हाउसिंग जो है PA66 नायलॉन का देखने को मिलेगा। अब ये जो नायलॉन है, वन ऑफ द मोस्ट स्ट्रॉन्गेस्ट पॉलीमर कह सकते हो आप। साथ ही अगर बात करें इस स्विच के एक्चुएशन फोर्स की, तो 40 से 5G के आसपास लगने वाला है। ट्रैवल डिस्टेंस जो है 3.6 से 0.2 mm के आसपास लगने वाला है। ये जो स्विचेस हैं, ये 1000 मिलियन की स्ट्रोक्स का दावा करते हैं। अब इतने दिनों तक अगर मैं जिंदा रहा तो जरूर आपको इस चैनल के ऊपर रिव्यू मिल जाएगा कि स्विच कितना ड्यूरेबल रहा। रह गई बात पीसीबी की, तो पीसीबी जो है यहाँ पर बहुत बढ़िया क्वालिटी का आपको देखने को मिल रहा है, जिस पर आपको 5 पिन हॉट स्वैपेबिलिटी देखने को मिलता है। यानी कि दुनिया का कोई भी 3 पिन या 5 पिन जो सॉकेट वाले जो स्विच होते हैं, वो इसके ऊपर आसानी से लगने वाला है। और अगर बात करें लाइटिंग की, बोर्ड के ऊपर जो लाइटिंग आपको देखने को मिलेगी वो साउथ फेसिंग देखने को मिलेगी। इसलिए जब आप कीबोर्ड यूज करोगे तो आपकी तरफ जो है लाइट का लीकेज देखने को मिलेगा, which makes this keyboard even beautiful। और साथ ही अगर acoustic treatment की बात करें तो यहाँ पे 1 नहीं, 2 नहीं, 4 नहीं, 5 नहीं, बल्कि पूरे 7 जो है आपको acoustic treatment with different kind of materials इसके अंदर देखने को मिलता है, which makes this keyboard sounds like this। अच्छा, इतने बढ़िया साउंड का रीजन जानते हैं। सबसे पहले गैस्केट माउंटिंग, मल्टीपल गैस्केट माउंटिंग जो है आपको इसके अंदर देखने को मिलता है। फ्लेक्स पीपी प्लेट जो है उसके नीचे आपको देखने को मिलेगा। अब ये जो पॉलीप्रोपिलीन का जो शीट है, ये साउंड एब्सॉर्ब करने में दूसरे नंबर पर सबसे बड़ी भूमिका निभाता है। फिर आ जाता है पोरॉन फोम। अब ये जो पोरॉन फोम है, ये सैंडविच मोड में आता है, तो यहाँ पर ये काफी हद तक साउंड यहीं पे खत्म कर देता है। आपको यहाँ पे मिलता है IXP स्विच पैड। अब ये जो स्विच पैड है, ये एक क्रूशियल भूमिका निभाता है। अगर आपके स्विचेस ल्यूब्ड हो तब भी कुछ वाइब्रेशंस रह जाते हैं, जिनका एब्जॉर्प्शन ये करता है। देन आपको PET एकॉस्टिक पैड देखने को मिलेगा उसके नीचे। देन उसके बाद आपको PCB प्लेट देखने को मिलता है। इतनी लेयर ऑफ एकॉस्टिक तो आपको ऊपर ही ऊपर देखने को मिल जाएगा। इसके बाद जाकर आपको PCB देखने को मिलता है। और देन ये PCB देखने के बाद आपको एक और ट्रीटमेंट देखने को मिलेगा, इथिलीन प्रोपिलीन डाइटर पॉलीमर। आपको यहाँ पर एक और एकॉस्टिक ट्रीटमेंट देखने को मिल रहा है, जिसे शॉर्ट में EPDM कहते हैं। और इसके बाद जाकर आपको जो है PET बॉटम पैड देखने को मिलता है। तो इतने सारे ट्रीटमेंट के बाद जो है एक प्रॉपर ल्यूब्ड स्टेबलाइजर, प्रॉपर बढ़िया वाले स्विच के अंदर ल्यूब्रिकेशन और ये ट्रीटमेंट के बाद ये साउंड आपको देखने को मिलता है, which makes this keyboard one of my favorite keyboard। इसके बाद दोस्तों बात करेंगे उन फीचर्स की जो हर कीबोर्ड में एक्सपेक्टेड है। इस कीबोर्ड में किसी तरीके से उसमें कोई कमी नहीं रखी गई है, लेकिन मेरे बहुत सारे भाई लोग हैं जो पहली बार वीडियो देख रहे हैं, उनको बताना जरूरी है कि एक गेमिंग कीबोर्ड के अंदर आपको बेसिक कुछ फीचर्स मिलने ही मिलने चाहिए, वरना तो कोई भी कीबोर्ड जो है गेमिंग कीबोर्ड का रुतबा हासिल कर सकता है। तो वो कौन से फीचर्स हैं? विंडोज लॉक बटन हो गया, ऑल की एंटी घोस्टिंग हो गई, एन की रोल ओवर हो गया, और साथ ही मल्टीमीडिया हॉटकीज के शॉर्टकट्स एक्सेस करने की सहूलियत हो गई, या फिर आपकी कनेक्टिविटी मोड हो गया, जिस पर बढ़िया पोलिंग रेट आपको देखने को मिले। फॉर एग्जांपल इस कीबोर्ड में आपको 2.4 गीगाहर्ट्ज वाईफाई के ऊपर भी जो है 1000 हर्ट्ज का पोलिंग रेट देखने को मिलता है। साथ ही वायर्ड के ऊपर नो डाउट आपको अगेन 1000 हर्ट्ज का पोलिंग रेट देखने को मिलता है। साथ ही अगर नॉर्मल यूसेज करना है तो ब्लूटूथ लेटेस्ट वर्जन 5.0 आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जिस पर पोलिंग रेट थोड़ी कम होकर 125 हर्ट्ज, जो कि स्टैंडर्ड है इंडस्ट्री में, वही आपको देखने को मिलेगा। बैटरी की बात कर लेते हैं, 4000 mAh की बैटरी आपको इसके अंदर देखने को मिलेगी, which makes this keyboard run for at least 1 week। अब बात करेंगे इसमें OS कंपैटिबिलिटी की। OS देखो, विंडोज हो गया, मैक हो गया, iOS हो गया या एंड्रॉइड हो गया, सबको सपोर्ट करता है। लिनक्स का जो है मैं नीचे कमेंट में डाल दूंगा टेस्ट करके कि उस पे सपोर्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है। बाकी पर की RGB की बात कर लेते हैं। देखो ऑब्वियसली जब एक प्रीमियम कीबोर्ड की बात होती है तो हम RGB से संतुष्ट नहीं होने वाले, तो यहाँ पे आपको पर की RGB देखने को मिलेगा। अब ये पर की RGB टोटली
टोटली कस्टमाइजेबल है, ऑफ कोर्स सॉफ्टवेयर सपोर्ट के साथ वगैरह आता है। और यहाँ पर अगर कुछ बेसिक चीजें मैं बता दूं ताकि आपको मैनुअल के पीछे ना भागना पड़े, तो वो कुछ चीजें हैं, जैसे आपको यहाँ पर एनिमेशन चेंज करना है लाइट का, तो फंक्शन प्लस एंटर को दबाकर आप एनिमेशन चेंज कर सकते हो। फंक्शन प्लस स्लैश बटन को दबाकर आप लाइटिंग के एनिमेशन के कलर्स को चेंज कर सकते हो। और साथ ही फंक्शन प्लस राइट शिफ्ट को दबाकर आप लाइट बाहर जो कॉर्नर में आपने देखा था उसके कलर के एनिमेशन को जो है आप ऑन बोर्ड चेंज कर सकते हो। और साथ ही अगर बात करें सॉफ्टवेयर सपोर्ट की, सबसे पहले आपको एक लेआउट देखने को मिलेगा। क्योंकि कीबोर्ड का नाम गैलेक्सी है तो यहाँ पर आपको एक बढ़िया सा गैलेक्सी का जो डिपिक्शन है वो देखने को मिल रहा है। और सबसे अच्छी बात, कई सारे और ब्रांड के कीबोर्ड के सॉफ्टवेयर में बैटरी परसेंटेज नहीं दिखती, यहाँ पे वो माजरा नहीं है, यहाँ पे आपको प्रॉपर बैटरी का परसेंटेज दिखने वाला है। साथ ही अगर बात करेंगे नीचे प्रोफाइल आप बना सकते हो, 3 डिफॉल्ट प्रोफाइल जो है आप यहाँ पे ऑलरेडी आपको खोलते साथ सॉफ्टवेयर देखने को मिलेगा। और साथ ही यहाँ पे आप एडिट कर सकते हो, प्रोफाइल को इंपोर्ट कर सकते हो या एक्सपोर्ट भी कर सकते हो। अब अगर बात करें इसके बाद किसी भी की को कस्टमाइज करने की, तो यहाँ पे बेसिकली आपको 3 ऑप्शन देखने को मिलेगा, डिफॉल्ट की, डिसेबल की और कस्टम फंक्शन तो है ही। और इसी के अंदर जो है आपको ढेरों ऑप्शन देखने को मिलेगा। फॉर एग्जांपल आपको शिफ्ट ऑल्ट कंट्रोल विंडोज के साथ कॉम्बिनेशन वाले जो आपको दबाने पड़ते हैं बार बार, इस तरह के कॉम्बिनेशन को आप एक स्विच के अंदर ला सकते हो। सेकेंडली अगर आपको मल्टी कॉम्बिनेशन चाहिए तो उसको आप एक सिंगल की के ऊपर ला सकते हो। मैक्रो का डेफिनेशन जो है यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर सकते हो। माउस के जो स्विचेस हैं, लेफ्ट क्लिक हो गया, राइट क्लिक हो गया, स्क्रॉल हो गया, एंटायर माउस, उसके कॉन्फ़िगरेशन को आप कीबोर्ड में ला सकते हो। साथ ही मल्टीमीडिया जैसे कि प्ले, पॉज, ट्रैक चेंज करना वगैरह, ये सारी चीजें आप यहाँ पे स्विचेस में ला सकते हो। विंडोज के जो शॉर्टकट्स होते हैं जैसे विंडोज स्विच करना या विंडोज को बंद करना, कॉमन चीजें, बार बार यूज होने वाली चीजें, उन्हें आप एक स्विच में डाल सकते हो। साथ ही किसी प्रोग्राम को आप बार बार खोलते हो, हमारे स्टूडियो में जो है प्रीमियर प्रो, आफ्टर इफेक्ट, फोटोशॉप खुलते रहता है, तो ऐसे सिचुएशन में हम किसी भी प्रोग्राम को एक स्विच के ऊपर असाइन कर सकते हैं, उसको जैसे ही दबाएंगे वो प्रोग्राम खुल जाएगा। साथ ही वेबसाइट्स, हमारा यूट्यूब चैनल हो गया या आपका ब्लॉगिंग चैनल हो गया, वो वेबसाइट जो आप बार बार खोलते हो उनके लिए आप पर्टिकुलर की को असाइन कर सकते हो। साथ ही कोई फेवरेट कोटेशन है, टेक्स्ट है या रिमाइंडर्स है, वो भी आप किसी भी स्विच के ऊपर डाल सकते हो। मैक्रो को मैनेज कर सकते हो, आरजीबी को टॉगल कर सकते हो, पर की आरजीबी को अपने यूज के अनुसार जो है कस्टमाइज कर सकते हो। और साथ ही कीबोर्ड के ऊपर आपको 20 लाइटिंग मोड्स तो यूं ही देखने को मिलता है, लेकिन साथ ही उसके साथ 10 एक्स्ट्रा म्यूजिक के साथ रिएक्ट होने वाले जो मोड्स है वो भी आपको देखने को मिलेगा। म्यूजिक होगा तो उसके साथ यहाँ पे डिस्को भी चलेगा। और साथ ही यहाँ पे एक अलग से सेटिंग्स देखने को मिलेगा जिसके अंदर आप लैंग्वेज वगैरह चेंज कर लोगे। साथ ही पोलिंग रेट के 5 डिफरेंट लेवल्स आप देख सकते हो। और साथ ही जो है स्लीप टाइम, कीबोर्ड के बैटरी को बचाने के लिए एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट, इसमें भी आप तब्दीलियां ला सकते हो। 1 मिनट से लेके 30 मिनट और इसके बाद नो स्लीप मोड आपको यहाँ देखने को मिलेगा। और साथ ही पूरे कीबोर्ड को अगर रीसेट करना है तो उसके लिए फैक्ट्री रीसेट, किसी एक सेगमेंट को फॉर एन एग्जांपल की कॉन्फ़िगरेशन को सिर्फ आपको चेंज करना है तो उसके लिए रीसेट कीबोर्ड, ये ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। बाकी कुछ ऐसे कॉम्बिनेशन डिफॉल्ट हम यूज करते रहते हैं जो कि कई बार हमें किसी प्रोग्राम में डिस्टर्ब करते हैं। फॉर एन एग्जांपल विंडोज बटन गेमिंग के समय, Alt प्लस F4 या फिर Alt प्लस टैब जो है हमें प्रीमियर प्रो और फोटोशॉप के अंदर डिस्टर्ब करते हैं, तो इन्हें डिसेबल करने या टेम्पररीली डिसेबल करने के लिए बड़े काम का है, उसका जो प्रोविजन है आपको यहाँ देखने को मिलेगा। अब आपको समझ में आ गया कि क्यों ये कीबोर्ड जो है इतना मेरे दिल के करीब बन गया है इतने कम समय में। लेकिन अभी बात करेंगे जिसकी बात मैंने सबसे पहले की थी, प्राइस टू वैल्यू रेशियो। तो प्राइस टू वैल्यू रेशियो के हिसाब से ये कीबोर्ड कितने का होना चाहिए? 5,000, 10,000, 15,000, 20,000, ये कीबोर्ड आता है 8,000 रुपए के आसपास में। कैसे? ईबो मेकर के वेबसाइट में $99.9 का, जिसके साथ आपका $8 शिपिंग का जुड़ता है। जिसके बाद इस कीबोर्ड का प्राइस जो बनने वाला है वो 9,068.9 रुपीज होने वाला है ऑन द डेट ऑफ रिकॉर्डिंग, क्योंकि एक्सचेंज वैल्यू जो है चेंज होते रहता है। तो आज जब रिकॉर्ड कर रहे हैं डॉलर टू रुपीज का जो एक्सचेंज वैल्यू है उसके हिसाब से ये प्राइस बैठता है। अब इस प्राइस के ऊपर टेक बॉक्स 10 जो हमारा कोड है आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा, उसको लगाते हो तो सीधा 10% का डिस्काउंट मिलेगा। जिसके बाद ये कीबोर्ड आपको पड़ने वाला है 8,162.01, यानी 8,000 के आसपास ये वाला कीबोर्ड आपको देखने को मिल रहा है। अब आप बताइए कि इस प्राइस में इतने बेहतरीन कॉन्फ़िगरेशन के साथ और इस बिल्ड क्वालिटी के साथ, एक सॉलिड स्टील बॉडी के साथ 2 kg वेट के कीबोर्ड का जो कि 75% लेआउट के अंदर आता है, क्या वैल्यू फॉर मनी
आपको लगता है नीचे जरूर कमेंट करिएगा और साथ ही बताइएगा कि आज का एपिसोड आपको कैसा लगा। हमारी टीम की मेहनत, उनकी ईमानदारी आपको कैसी लगी। नीचे लाइक वाला बटन आप ही का इंतजार कर रहा है। और साथ ही दोस्तों, अगर कोई प्रोडक्ट आपने हमारे एडवाइस पे लिया है, चाहे वो हेडफोन हो, कीबोर्ड हो, माउस हो, गेम पैड्स हो, कुछ भी आपने लिया है, अपने सेटअप में सजाया है, तो उस सेटअप का पिक जो है अपने भैया को भेज देना। हम जो है उस पिक को उठाकर लगाएंगे सीधा कहां, वोटिंग पे। इंस्टा पे वोट होगा, यूट्यूब पे वोट होगा। अगर आपके फोटो को मिल जाता है सबसे ज्यादा प्यार, सबसे ज्यादा वोट, तो आपको मिल जाएगा हमारी तरफ से एक फ्री डोमिनोज का वाउचर।